अपने घर पे पड़े रहेंगे, बट ऐसा नहीं होगा। हम लोग इसी तरह से स्पार्क सोचेंगे घर पे। Is it? यस। New place in Calcutta. It's a very old place, in fact. I should rectify myself. It's an old place in Calcutta. Upinder mentioned. I think sabhi Italy lovers, dosa lovers knows this place very well. It's a very nice old dosa way and all. इसका coffee and all. Everything is nice. हम लोग पहले जब हम लोग के बच्चे यहाँ पे मॉन्टेस्ट्री जाते थे, हम लोग बहुत आते थे विद फ्रेंड्स एंड ऑल। अब यहाँ पे हम और प्रतीक आते हैं बिकॉज मॉन्टेस्ट्री वाले सारे फ्रेंड्स छूट गए हैं। वी लाइक टू कम यहाँ, काफ़ी वेटिंग रहता है। इसका एक और ब्रांच इज इन मेट्रो प्लाजा के ऑपोजिट। आई थिंक एवरीबडी नोज इट। लेट मी शो यू। हow's the चटनी प्रदीप? स्पाइसी। एक मसाला डोसा कर दीजिए, एकदम क्रिस्पी कीजिएगा। मतलब वो डोसा विद फिल्टर कॉफी और Really? डोसा विद फिल्टर कॉफी। The chutney is very spicy. We having dosa bhi, and chutney is very spicy. The chicken taste है and all है. Let's see. और हम लोग क्या ऑर्डर करें? इसका फिल्टर कॉफी is also very famous. Superb. I love dosa. We love dosa because you know ये थोड़ा लाइट भी होता है and मॉर्निंग में हमको अच्छा नहीं लगता है, कुछ हल्का भी हो गया। It's not that every day we go out and eat, ठीक है, कुछ हल्का हम लोग भी खा लेते हैं मॉर्निंग में। मैं एंजॉय। किसी का किचन देखने जाए तो कोई भी बड़े रेस्टोरेंट आपको खाने का मन नहीं करता, जैसे बड़ा रेस्टोरेंट स्मॉल एंड आई थिंक इसका बहुत पुराना है, सब एवरीबडी नोज सालों से हम यहाँ पे आया है, लेकिन क्वालिटी जो है एक जैसा है। बारबेक्यू में भी कभी कभी है ना, पूजा में तो लगेगा कि है ना खराब, मतलब क्वालिटी बिगड़ गया, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ है। बट यहाँ का क्वालिटी एकदम ऑथेंटिक लगता है और मज़ा आता है। पूरा क्राउडेड है, पूरा फुल है। So we've done eating also very quickly. बहुत जल्दी हो गया ना। Yeah, because हम लोग ने एक ही डोसा ऑर्डर किया एंड वन कॉफ़ी ऑर्डर किया। आई थिंक दैट वाज इनफ, है ना? लाइट 10 जगह घूम भी लेते हैं। सुबह क्या होगा, तुम घर पे जाके क्या करेगा? घर पे जाके है ना यही तो होगा, नाश्ता करके पेपर पड़ेगा कि 10 तरह का खाना, ठीक है बाहर निकलते हैं, 10 चीज़ देखते हैं, मज़ा आता है। एक हम लोग का मिलता है मुझे। 10 साल बाद यही चीज़ होगा कि है ना अपने घर पे पड़े रहेंगे, बट ऐसा नहीं होगा। हम लोग इसी तरह से स्पार्क सोचेंगे घर पे। Is it? यस।